हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप कुमार। आप देख रहे हैं एसके ग्रुप ब्लॉग चैनल। आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं एक मेमो ट्रेन जो कि सीतापुर में आ चुकी है। आज रात में लगभग 10 बजे के करीब आई थी। मैंने पता किया था, वहाँ पर दुकानें जो लगाते हैं उनसे पता किया ये कितने बजे आई। तो ये शाहजहाँपुर साइड से आई थी मेमो ट्रेन सीतापुर में, और प्लेटफॉर्म नंबर 1 और 2 के बीच में जो प्लेटफॉर्म वो बना हुआ है, ट्रैक है, उस पर ये खड़ी हुई है। तो देख सकते हैं, अभी हम ऊपर से भी व्यू दिखाएंगे आप लोगों को। देख सकते हैं पूरी ट्रेन ये है मेमो ट्रेन जो नई है, और इसका फ्रंट लुक भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और सीतापुर में पहली बार मेमो ट्रेन आई हुई है। देख सकते हैं किस प्रकार से दिखाई पड़ती है। पूरी नई बन के आई है, तैयार है, बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही सुंदर है। और आप लोग कलर देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है, येलो कलर, और इधर बीच में जो है नीले रंग का बना हुआ है, यानी कि ब्लू कलर। तो बहुत ही अच्छा लगता है। इधर का ये देख सकते हैं जहाँ पर लोको पायलट इसमें रहेंगे। बाकी जो अगर बात करें टोटल इसमें कोचेस कितने हैं, तो अभी तक हमने जो काउंट किए हैं वो 8 हैं इसमें। और फिलहाल फ्रंट व्यू देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है, और इसका फ्रंट बहुत ही सुंदर। अभी और पीछे का भी सीन आप लोगों को दिखाते हैं पूरा कवर। तो वीडियो अगर पसंद आए आप लोगों को तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए हमने ये वीडियो बनाई है, कवर करके दिखाया। सीतापुर में पहली बार आई है, तो हमने सोचा कि आप लोगों को दिखाते हैं। ये फर्स्ट मेमो ट्रेन जो सीतापुर में पहुंची है, इसको दिखाना मेरा फ़र्ज़ बनता है, तो आप लोगों को मैंने वीडियो बनाया है। यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से जो इसके खिड़की दरवाजे हैं वो भी लॉक किए हुए हैं, क्योंकि अभी ये फ़िलहाल नहीं चलेगी, क्योंकि इलेक्ट्रिफिकेशन का वर्क संभावना यही जताई जा रही है, क्योंकि सीतापुर से लखनऊ के मध्य में ये चलेगी। तो मेमो ट्रेन चलेगी जब, तब भी हम वीडियो बना के आप लोगों को दिखाएंगे। फ़िलहाल अभी इलेक्ट्रिफिकेशन का वर्क जो बाकी है, कार्य लगभग अगर देखा जाए तो 80% से ज़्यादा कंप्लीट हो गया, क्योंकि पोल भी लग चुके हैं और उन्हें फिक्स भी कर दिया गया। अब केवल यहाँ पर वायरिंग करने का कहने का मतलब है तार खींचने बाकी हैं, बाकी क्लम्पिंग सब चल रहा है। अभी दिवाली की वजह से छुट्टियाँ हो गई, और जिस वजह से कार्य जो है थोड़ा सा डिले हो जाएगा। बाकी जो भी वर्क होता रहेगा आप लोगों को हम अपने चैनल के माध्यम से अपडेट करते रहेंगे। पूरी देख सकते हैं यहाँ पर किस प्रकार से, और सारे कोचेस आप लोग काउंट भी कर सकते हैं। मैंने शुरू से लगा के और अंत तक, कहने का मतलब एक छोर से दूसरे छोर तक मैंने सारा वीडियो कवर किया है, इसमें दिखाने का प्रयास किया है। अभी दिखाते हैं आप लोगों को लोकोमोटिव्स में जो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव लगा है, जो कि रात में लेकर आया था लगभग 10 बजे के करीब। यहाँ पर जो दुकानें लगाते हैं उनसे हमने पता किया। फ़िलहाल ये अभी यहीं पर सीतापुर में ही खड़ी रहेगी। जब भी इसका ट्रायल किया जाएगा तब भी हम आप लोगों को अपडेट करेंगे। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो भी ट्रेन से रिलेटेड अपडेट होती है आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से हम प्रोवाइड करवाते हैं। इसमें देख सकते हैं एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव लगा हुआ है, यही लेकर आया था रात में। फ़िलहाल जो भी अपडेट है वो आप लोगों को हमने दी। सीतापुर में ये फाइनली खड़ा हुआ है। जब भी ये चलेगा तभी हम आप लोगों